चालीसा। दोहा। जय गणेश गिरजा सुवन मंगल मूल सुजान, कहत अयोध्या दास तुम देव अभय वरदान। चौपाई। जय गिरजापति दीन दयाला, सदा करत संतन प्रतिपाला। भाल चंद्रमा सोहत नीके, कानन कुंडल नाग फणीके। अंग गौर शिर गंग बहाए, मुंड माल तन सार लगाए। वस्त्र खाल बागंबर सोहे, छवि को देख नाग मन मोहे। मैना मातु की हवे दुलारी, बाम अंग सोहत छवि न्यारी। कर त्रिशूल सोहत छवि भारी, करत सदा शत्रुन से कारी। नंदी गणेश सोहे तम केशे, सागर मध्य कमल है जैसे। कार्तिक शाम और गणराव, या छवि को कही जात न काओ। देवन जभी जाय पुकारा, तभी दुख प्रभु आप निवारा। किया उपद्रव तारक बारी, देवन सब मिली तुम्ही जुहारी। तुरत सडानन आप पठाओ, लव निमेष मम मारी गिराओ। आप जलंधर असुन संहारा, सुअस तुम्हार विदित संसारा। त्रिपुरासुर सन युद्ध मचाई, सभी कृपा कर लीन बचाई। किया तपी भागीरथ बारी, पूरा प्रतिज्ञा तासु पुरारी। दानी मम तुम सोई सम कोई नाही, सेवक स्तुति करत सदाई। वेद नाम महिमा तव गाई, अकद अनादि भेद नहीं पाई। प्रगट उदधि मंथन में ज्वाला, जरत सुरासुर भय विहाला। किन दयाम तम करी सहाई, नीलकंठ तब नाम कहाई। पूजन रामचंद्र जप कीना, जीत कलंक विभीषण दीना। सहस कमल में हो रे धारी, किन परीक्षा तभी पुरारी। एक कमल प्रभु राखिए जोई, कमल नयन पूजन चई सोई। कठिन भक्ति देखी प्रभु शंकर, भय प्रसन्न दिए इच्छित वर। जय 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 अनंत अविनाशी, करत कृपा सबके घटवासी। दुष्ट सकल नित मोहि सताए, भ्रमित रहे मोहि चैन न आवे। त्राहि त्राहि में नाथ पुकारो, यही अवसर मोहि अनुबारो। ले त्रिशूल शत्रुन को मारो, संकट से मोहि अनुबारो। माता पिता भ्राता सब होई, संकट में पूछत नहीं कोई। स्वामी एक आस तुम्हारी, आरु मम संकट भारी। धन निर्धन को देत सदाई, जो कोई जाचे सो फल पाई। स्तुति कहे विधि करो तुम्हारी, समूह ना तब चूक हमारी। शंकरो संकट के नाशन, मंगल कारण विघ्न विनाशन। योगी अति मुनि ध्यान लगावे, शारद नारद शीस नवाए। नमो नमो जय नमः शिवाय, सूर अधिक पार न पाए। जो ये पाठ करे मन लाई, ता पार होते शंभु साई। ऋणिया जो कोई अधिकारी, पाठ करे सो पावन हारी। पुत्रहीन कर इच्छा जोई, निश्चय शिव प्रसाद ही होई। पंडित त्रयोदशी को लावे, ध्यान पूर्वक होम करावे। त्रयोदशी व्रत करे हमेशा, ताके तन नहीं ताके रहे कलेशा। धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे, शंकर सम्मुख पाठ सुनावे। जन्म जन्म के पाप नसावे, अंतधाम शिवपुर में पावे। कहे अयोध्या दास तुम्हारी, आस तुम्हारी, जानी सकल दुख अरु हमारी। दुआ। नित्य नेम कर प्रातः ही पाठ करो चालीसा, तुम मेरी मनोकामना पूर्ण करो जगदीश।